दोस्तों आज हम चलते हैं पाकिस्तान की एक ऐसी झील की तरफ जिसका रंग देखकर अक्सर लोग इसे एडिट या एआई समझ बैठते हैं। ये है अताबा झील जो 2010 में एक बड़े लैंडस्लाइड के बाद वजूद में आई। लेकिन हैरत की बात यह है कि कुदरती आफत ने एक ऐसी दिलकश झील को जन्म दिया जो आज दुनिया भर की सियाहों को अपनी तरफ खींचती है। इसका फेरोजी नीला पानी, बर्फपोश पहाड़ों का अक्स और पुरसुकून माहौल ऐसा मंजर पेश करते हैं जैसे आप किसी ख्वाब की दुनिया में आ गए हों। अगर आपको मौका मिले तो क्या आप इस झील को अपनी आंखों से देखना चाहेंगे? कमेंट में इंशाल्लाह ज़रूर लिखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और उरूज इनसाइट को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कल मिलते हैं डे 3 में पाकिस्तान की एक और हैरत अंगेज कुदरती खूबसूरती के साथ।